एबे एबे पाणीपाग विभाग तरफ आसिला आउ एक बड़ खबर। आंध्र प्रदेश मेघजम तांडव 5 जिला को प्रबल वर्षा छेचिब। एने संपूर्ण अपडेट जानिबा ता पूर्व वीडियोटी भल लगे वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सह शेयर करंतु। जदि आम चैनल पे नुआ ताले एबे ही सब्सक्राइब करी घंटी चिन्ह दबांतु। चलंतु खबर पर नजर पकेगा। आंध्र प्रदेश जारी रही बात्या मेघजम लैंडफॉल प्रक्रिया। मालकानगिरी, गजपति, रायगड़ा, झारसुगुड़ा, संबलपुर रे मध्य वर्षा होईची। समुद्र मध्य 35 रु 45 किलोमीटर बेगर पवन बोहिबो। ओडिशा रे बात्यार प्रभाव नहले मध्य वर्षार प्रभाव देखिबाकू मिलिची। संघकू आकाश मेघाच्छन्न रही। आसंता काली पर्यंत कोहला पाग जारी रहिबो। संभव बात्या मेघजम प्रभाव रे जिलार सामान्य वर्षा और कोहला पाग। एहाकू दृष्टि रखी गजपति जिले में आसंता काली पर्यंत समस्त स्कूल छुट्टी घोषणा कर जाइछि। समुद्र अशांत थिबारु मत्स्यजीवी को 6 तारिख जाए समुद्र को न जीवा पई बारण करा जाइछि।